अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुस तो रोज़ की तरह जानते हो कि मेरा नाम है डॉक्टर मुश्ताक अमन मलकाना और तुस मेरा वेख रहे हो यूट्यूब चैनल लब्बैक हेल्थी सेल। हर रोज़ की तरह नित नए रियल 100% जनाब रिजल्ट वाले नुस्खे थोड़े सामने पेश करने हैं कि थोड़ी हौसला अफजाई है कि तुस प्यारे बड़े बड़े अच्छे कमेंट्स करने हो, लाइक कर दो, मेरी वीडियो को मुकम्मल वाच कर दियो। तो अज भी थोड़े वास्ते खांसी वास्ते हर किस्म की खांसी वास्ते बल्कि बच्चों की खांसी वास्ते बच्चों के दमा वास्ते बड़ा ही ज़बरदस्त नुस्खा है, बड़ा कमाल का नुस्खा है। इस तो बना के घर दे महफूज कर लो। छोटा बच्चा हो, बड़ा बच्चा हो, बड़ा 20 तो किसी भी उम्र का बंदा हो वो इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि सर्दी भी आ रही ने। बेहतर इस तो सर्दियाँ आने तो पहले इस नुस्खे को तैयार करके घर के अंदर महफूज कर लो क्योंकि ये जो नुस्खा है ना बहुत कमाल का नुस्खा है। इस तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाओ। महंगाई के वक्त लखा फीस भरने की जरूरत नहीं, हज़ारा फीस भरने की जरूरत नहीं, हज़ारा किस्म के टेस्ट कराने की जरूरत नहीं। और टेस्ट ने जोड़े खर्चे ने फिर आप तो सब खुद जानते हो कितनी फीस है उन्होंने टेस्ट एक टेस्ट की। इस तो बचन तो बेहतर है कि तुम ये नुस्खे घर बना के इस्तेमाल करो। आप इस्तेमाल करो, अपने बच्चे ने भी इस्तेमाल करो और अपनी बीमारियों तो महफूज रखो। लो जी चलने जी अपने नुस्खे की तरफ। नुस्खा शेयर करने तो पहले थोड़ी को रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना मत भूलिए, मेरी वीडियो लाइक करें, प्यारे जी कमेंट्स लाजमी आप लोगों ने करना है क्योंकि आप लोगों की कमेंट्स की वजह से मेरी हौसला अफजाई होती है। लो जी और मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करो क्योंकि इसमें ऐसे पॉइंट होते हैं जो आप लोग मिस कर जाते हैं। स्किप करने से आपको हर नुस्खे की समझ नहीं आती। अच्छी तरह से समझने की ज़रूरत होती है कि वीडियो को अच्छी तरह मुकम्मल वॉच किया जाए, मुकम्मल देखा करें ताकि आपको आपके जहन में वो बात बैठ जाए कि हमने करना क्या है, नुस्खे का तरीक़ाकार क्या है, कौन कौन सी चीज़ हमने लेनी है, उसने कैसे बनाने हैं, कनैस कैसा बनाना है, हमने खरल किस तरह करना है, सहूर तैयार किस तरह करने हैं, उस सहूर तैयार करने के बाद उनमें कौन कौन सी चीज़ मिक्स करनी है। इसलिए आप लोगों ये सारी चीज़ें मेन चीज़ जो है मिस कर जाते हैं। बाद में आप कमेंट्स में पूछते हैं डॉक्टर साहब ये फ़लाँ इस तरह हो गया, ये नुस्खा हमने तैयार करने की कोशिश की मगर नहीं हो सका, कौन कौन सी चीज़ें लेनी थी। अगर आपके पास टाइम नहीं होता तो वीडियो को डाउनलोड कर लें, बाद में जब आप फारिग टाइम मिले आपको तो उसके बाद आप मुकम्मल वॉच कर लिया करें। तो नुस्खा शेयर करें तो पहले एक बार फिर आपके सामने रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्यारे जी कमेंट्स करें और मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें ताकि आपको कोई बात रह ना जाए। लो जी शेयर करने से पहले कापी पेंसिल चुक लो तो नुस्खा फिर नोट कर लो। सबसे पहले जो पहले नंबर पे जो आपने चीज़ लेनी है वो है मिश्री लेनी है आपने 320 ग्राम। दूसरे नंबर पे आपने लेना जनाब तबशीर और 96 ग्राम 96 ग्राम। पीपल आपने लेना 48 ग्राम यानी कि 48 ग्राम। दाना इलायची खुर्द 24 ग्राम। दालचीनी 12 ग्राम। इन सारी चीज़ों को लेके इकट्ठा कर लेना आपने। इकट्ठा करने के बाद एक ही बर्तन में डालकर उसको अच्छी तरह खरल करें। इतना खरल करना है कम से कम 1 घंटा आपने लगातार इसको खरल करना है, कूटना है ताकि सुरमे कितना बारीक हो जाए, सफ़ूफ तैयार हो जाए। उसके बाद आपने करना क्या है जनाब, वाली बहुत मेन चीज़ है जो अक्सर लोग मिस कर जाते हैं जनाब। करना है आपने लोगों ने ये है कि 6 से 12 ग्राम डोज आपने ले लेनी है। उसके अंदर जो आपने डेली बेस पे लेनी है 6 से या 12 ग्राम, 6 ग्राम या 12 ग्राम। उसके अंदर हस्बे ज़रूरत आपने शहद मिक्स कर लेना है। शहद वो एक आपके सामने की चूरन सा बन जाएगा। चूरन जो होता है जो अक्सर फक्की वगैरह बन जाती। आपने करना क्या है क्योंकि छोटे बच्चे उसको भी चाटना है, बड़े भी हों उनको भी चटाना है। सुबह शाम आपने इस्तेमाल करने इंशाल्लाह एक हफ्ता इस्तेमाल करें, आपको भी फ़ायदा होगा, आपके बच्चों को भी फ़ायदा होगा। और सर्दी के मौसम में आपके बच्चे के जो सांस की मसला है
दमे का मसला है, फेफड़ों का मसला बन जाता है। इससे आप बचे रहेंगे, आप भी और आपके बच्चे भी। जज़ाकल्लाह। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को जनाब लाइक करना, कमेंट्स करना और मेरे जनाब अली आपने चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।